हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आई होप अच्छे ही होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं 3 सबसे बेस्ट कफ सिरप के बारे में। पहला है अस्थाकाइंड, जो कि मैनकाइंड कंपनी के द्वारा बनाया गया है, जिसका कंपोजिशन होता है टर्बोटालिन सल्फेट एंड ब्रोमैक्सिन, जिसका ज़्यादातर उपयोग गीली खांसी के लिए किया जाता है। और बात करें हम दूसरी सिरप के बारे में, तो वो ZX सिरप है, जो कि डॉक्टर रेड्डी कंपनी के द्वारा बनाया गया है, जो ड्राई कफ यानी सूखी खांसी में सबसे आरामदायक है। और बात करें सबसे लास्ट वाली की, तो वो LX सिरप है, जो कि ग्लेनमार्क कंपनी के द्वारा बनाया गया है। इसका मेन कंपोजिशन होता है डेक्स्टोमेथॉर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड, फेनाइलनेफ्रीन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोराम्फेनिकॉल मैलेट। और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।